जानते हैं दोस्तों, आज बहुत ज़्यादा बारिश की वजह से एक बहुत ही दुखद घटना घटी है। घटना ये है कि मेरा जो केले का प्लांट था वो एक तरफ तो लटका ही था और बारिश की वजह से और थोड़ा थोड़ा हवा भी चल रही थी, जिसकी वजह से पूरा गिर ही गया। गिरा तो गिरा, ये गिरा मेरी जो मछली का टैंक था उसके ऊपर, और मेरे जो केले भी उसमें लगे हुए थे वो लटक के एक तरफ आ गए। अभी हमने इसे काटा नहीं है क्योंकि वो अभी लटका हुआ है और काफ़ी वेट हो जाता है पूरे प्लांट का। अब धीरे धीरे करके हम इसे काटेंगे और केले को भी इससे सेपरेट करेंगे। सच बताऊं, आज बहुत ही दुख हुआ। मैं वेट कर रही थी कि मेरे केले थोड़े बड़े हो जाते और थोड़ा साइज़ अच्छा इन्हें मिल जाता तो खाने में बड़े मज़े आते, मगर अब ऐसा नहीं हो पाएगा। आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों के साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपका प्लांट टूटा है। मेरा तो आज टूट गया है। और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। थैंक यू।